क्या आपको पता है दुनिया में एक ऐसी रोड भी है जो बस दिन में 2 बार दिखती है। जानने से पहले इंडिया और पाकिस्तान में से इंडिया को सपोर्ट करते हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना। फैक्ट नंबर 1, फ्रांस की यह रोड दिन में 2 बार दिखने के बाद 13 फीट अंदर चली जाती है। इसका पानी जो है वो इसके ऊपर आ जाता है। इस पुल को पैसेज डू गोइस कहा जाता है। फैक्ट नंबर 2, हमिंग बर्ड का वजन 1 रुपये के सिक्के से भी कम होता है। क्या आपको पता था?